know, we have political reactions coming in as well because the Maharashtra government has defended its move of booking Raj Thackeray. On the other hand, questions being raised on why they decided to allow Raj Thackeray first to conduct this rally and then book him. अगर भोंगे पे आजान 5 बजे चल सकती है सुप्रीम कोर्ट को तोड़ के, तो हम हमारा हनुमान चालीसा क्यों नहीं बजाएं? ये हिंदुस्तान है, हम मंदिर में आरती करेंगे तो राजसभा पे गुनाह दाखिल होगा, हम हनुमान चालीसा बजाएंगे तो राजसभा पे गुनाह दाखिल होगा, तो ये क्या है? ये कौन सी सरकार है? आप सोच देखिए ना, अगर ये भावना से ये लोग अगर हम पे गुनाह दाखिल करे, केस करे, आज हमारे चांदौली के विभाग अध्यक्ष को अटक किया क्योंकि उन्होंने पहले हनुमान चालीसा बजाई थी, अगर यही होता रहेगा तो आप सोचिए ये सरकार से आप क्या उम्मीद कर सकते हैं। उन्होंने कल भी बोला, परसों भी बोला, 4 तारीख का अल्टीमेटम ये है और वो कंटिन्यू रहेगा, और 4 तारीख को अगर अजान बजती है भोंगे पे तो हमारी वहाँ पे हनुमान चालीसा बजेगी। उसका हनुमान चालीसा बजाएंगे तो आपको अंदर डालेंगे, हनुमान चालीसा बजेगी तो आपको तड़ी पार करेंगे, तो इनसे क्या उम्मीद करोगे आप? ये सरकार पाकिस्तान की सरकार है। देखिए अल्टीमेटम वगैरह बात छोड़ दीजिए, यहाँ सरकार उद्धव ठाकरे जी की है। ये अल्टीमेटम ये नहीं चलता यहाँ, अल्टीमेटम की राजनीति महाराष्ट्र में नहीं चलेगी। तो क्या चलेगा? क्या चलेगा? ठाकरे सरकार का शब्द चलेगा। Well, Radhika, the government there saying that this ultimatum is not going to work. Sanjay Raut saying that this is the Uddhav Thackeray Sarkar, such ultimatums are not going to work. In fact, we also saw earlier today, it's not just the FIR, but the loudspeakers at the MNS building also being brought down. That's right. The state government taking every possible step to ensure that law and order situation, law and order is not disturbed in the state of Maharashtra, which is why there were high-level meetings that took place between Maharashtra Home Minister and the Chief Minister, between Maharashtra Home Minister, DGP taking that press conference in which he clearly stated that there is huge deployment of police force across Maharashtra, a preventive action being taken, preventive orders being issued against MNS as well as against several other right-wing groups, and ultimately, of course, an FIR also registered against Raj Thackeray. So all this could be a deterrent as far as MNS is concerned. Maharashtra government leaving no stone unturned in ensuring that, everything is in place. Okay, that peace all right. Maharashtra police now cracking down on the local MNS leaders. Question is whether Raj Thackeray's arrest is imminent. Arunil. Well, at present, I'm reporting from Shiv Tirth. Now, this is the residence of Raj Thackeray. Firstly, I'll try to show you the mood at the residence of Raj Thackeray. Sometime back, on the second floor, Raj Thackeray came out with his family members. He waved at his supporters also. Now, there are supporters in large numbers who have gathered outside Raj Thackeray's residence. We will speak to them, gauge their mood as well. आप बताइए कि कल तक अल्टीमेटम दिया था, क्या डायरेक्शन आया है राज ठाकरे की तरफ से आपको, और आपके काफी सारे नेताओं को या तो तड़ीपार भी किया है, डिटेन भी किया है, उसको भी आप कैसे देखते हो? जिस तरीके से धर्मांध मुसलमानों के फेवर में जाके ये सरकार काम कर रही है, एक तो अगर उनका धर्म बोलता है कि उनको अजान सुनानी है, तो हमारा धर्म बोलता है कि हमारे धर्म में हम उनकी अजान क्यों सुने हिंदू होने के बावजूद? अगर उनकी अजान सुनने के लिए हमने अगर दिन के 5 बार उनकी अजान सुने और एक दिन अगर हमारे हनुमान चालीसा लगे तो उनको अगर तकलीफ हो रही है, तो ये कहाँ का न्याय है? जिस तरीके से ये धर्मांध मुसलमानों के फेवर में जाके ये सरकार जो काम कर रही है, कहीं तो जाके मुसलमानों का लांगुल चालन कर रही है। या अगर आपसे पूछा जाए, संजय राउत ये बोल रहे हैं राज ठाकरे वगैरह का किसी का अल्टीमेटम नहीं चलता है, यहाँ पे सिर्फ उद्धव ठाकरे का अल्टीमेटम चलता है, उद्धव ठाकरे सरकार का अल्टीमेटम चलता है, उसको कैसा जवाब दोगे? नहीं, संजय राउत की अगर बात निकलेंगे आप, तो आप देखोगे आज का जो बाइट है उनका किसी चैनल पे दिया होगा, तो उन्होंने खुद अपने मुंह से जो अंदर की बात है उनकी बाहर उभर आई है कि मुख्यमंत्री साहब शरद पवार साहब ऐसे बोले हो, तो असल में और उद्धव साहब तो ठाकरे तो सरकार चला ही नहीं रहे, इनका पूरा जो गवर्नमेंट चला रहा है सर्वमान्य शरद पवार साहब चला रहे हैं कि जो कि सेकुलर पार्टी है। आपसे जानना चाहेंगे कि एग्जैक्टली कल प्लान क्या होने वाला है एमएनएस की तरफ से, ग्राउंड लेवल पे क्या करने वाले हो आप? जो राज साहब ने आदेश दिया है वो आदेश का पूरा पालन करेंगे हम लोग। नहीं, प्लान तो प्लान होता है ना, जब उनको अरेस्ट करेगा तो प्लान होता ही नहीं ना, रिएक्शन होता है। प्लान रियली इज अ सस्पेंस अकॉर्डिंग टू द एमएनएस वर्कर्स एज वेल। राज ठाकरे व्हेन ही हैड एन ऑफ रिकॉर्ड मीटिंग विद द मीडिया पर्सन्स, दैट टाइम आल्सो ही सेड दैट आई विल लेट यू नो व्हाट द एमएनएस वर्कर्स विल बी डूइंग, बट यस, द अल्टीमेटम वाज अंटिल मे 4th। ही बेसिकली इन स्पीच इन औरंगाबाद, वन कैन से इट वाज अ फियरी स्पीच। यस, देयर आर नेगेटिव रिपरकशंस फॉर राज ठाकरे व्हेन
FIR has been registered against the MNS leader, but what exactly he said was that if the loudspeakers from mosque are not removed, then Hanuman Chalisa from the same mosque, we will be playing it up. And also, he became extremely aggressive while giving those speeches as well. Now, coming to the law and order situation, that is extremely paramount. And right. A meeting of the Home Minister and the